Welcome to Gyan Jyoti online classes. Today I discuss with about the exercise of chapter 12 and 13. So first we discuss the chapter number 12. So what is your chapter name? Your chapter name is Bihu. Hum Bihu ke baare mein padh chuke hain. Bihu is the main festival of Assamese and it is the festival of who? It is the festival of Assam. So Assam ka ye bada festival hai. So pehle iska exercise mein kya hai? Choose the correct answer. A1 में क्या है? Tick the correct answer. जो कि first है क्या है? Bihu is the most important festival of Assam and Bengal. कहाँ का है? Assam. Then Assam is an industrial or agriculture society. Agriculture. Then Rongali Bihu is celebrated in the middle of January. Then Rom means tax in Assami. Rom means joy. Rom means unke bhasha mein Rom matlab kya? Joy, enjoy. Then a gamosa is traditional Assami hand woven tax and woven towel. Then Meghala Chadar is beautiful traditional Assami dress. Then Bhogali Bihu is celebrated on the next day of Magh month, first day of Magh. Then Magh Bihu marks the end of Has, that winter. The next क्या है आपका question answer है what is Assam known for? So Assam is known for the tea garden and its forests and the mighty Brahmaputra river. Question answer मैं discussion कर दे रही हूँ, आप लोग सुनो और इसको लिखो, ठीक है? Then second number, what are the three forms of Bihu? तीन जो form क्या है Bihu का? There are three forms of Bihu. First is Rongali Bihu, second is Bhogali Bihu and third is Pongali Bihu. Then which form of Bihu is considered the most important and why? So Rongali Bihu is considered the most important of the three Bihus and it marks the arrival of the Assami New Year. It also coincides with the start of the spring season. Spring season ka start or kya? New Year ko batata hai Rongali Bihu. So it is the important Bihu of Assam. Then describe the Assam Valley during the arrival of the spring season. Assam Valley kaisa dikhta hai spring season mein? So Assam Valley looks beautiful during the arrival of the spring season. The air is filled with the fragrance of orchids. Then the sky is resonant with the joyous songs of migratory bird. Then such as coolie and then next, what are the pithas made of? कौन कौन सा पिठा बनता है? Pithas are made of rice flour, coconut and sugar. Rice flour में बनता है, coconut और sugar देके बनता है. जैसे हमारे उड़ीसा में भी बनता है. क्या बोलते हैं? आसा पिठा बोलते हैं उसको. सुने होंगे. Coconut, rice flour, sugar में बनता है और जो मंडा पिठा वो भी बनता है. Yes. तो उन लोग भी ऐसे पिठा बनाते. What happens during the Bihu contest? Bihu contest में क्या होता है? So Bihu contest are held where young men and women compete in dancing to the tune of Bihu song. Bihu song में क्या करते हैं उन लोग? Dance करते हैं और compete करते हैं. मतलब competition होता है उन लोगों के बीच में, लड़का लड़की के बीच में कि कौन ज़्यादा अच्छा नाच पा रहा है. तो ये हो गया question answer. The next B1 vocabulary क्या है? Replace the highlighted word in this sentence with the correct homophones. Homophones मतलब क्या? दो ठो वर्ड क्या होगा? दो ठो वर्ड का pronunciation समान होता है, same होता है, पर उनका spelling, उनका meaning वो अलग होता है. तो हम करेंगे यहाँ पे meaning और spelling अलग होगा और pronunciation same होगा, ऐसे वाला word हमको लगाना.
My pet puppies are very K-N-O-T-T-Y naughty है and T-S-E-R-E they are है, तो यहाँ पे हम वो naughty के जगह में हम वो ये naughty लिखेंगे और वो they are के जगह में हम ये they are. Then Anita is coming along to. Anita is coming along to. यहाँ पे क्या है? T W O 2 है. तो आपको क्या लिखना है? T O O 2. Then 3 number. A I R A R है. तो H I R A R हो. क्या हुआ? H I R A R. Then SOM is song है, तो यहाँ पे होगा SUM song. Then KNOW no है, पर यहाँ पे होगा NOW no. Then BRAK break है, पर यहाँ होगा BREAK break. B1 number ऐसे होगा. Homophones लिखे, ठीक है? Homophones मतलब सेम सुनाई देने वाला, सेम प्रोनाउंसिएशन सुनाई देने वाला वर्ड, उसको बोलते हैं होमोफोन्स. पर उसका मीनिंग, उसका स्पेलिंग अलग हो सकता है. तो ऐसे ही देखो, B2 नंबर में है क्या है, जैसे अलाउड अलाउड, फोर फोर, थ्री ओ थ्रो, कोरस कोर्स, प्लेट प्लेट, वेड वेटेड, नीड नीड, सीन सीन, है कि नहीं? यहाँ पे ऐसे ही होमोफोन्स जो दिया है, ये होमोफोन्स को क्या करना है आपको, मतलब ए लाउड में भी आपको सेंटेंस बनाना है, अलाउड में भी आपको सेंटेंस बनाना है, मतलब ए एल एल ओ डब्ल्यू ई डी में भी आपको सेंटेंस बनाना है, एंड ए एल ओ यू डी ए लाउड वहां पे भी सेंटेंस बनाना है. ऐसे करके करना, ये खुद करना, ठीक है? द नेक्स्ट इज आवर सी नंबर. सी नंबर क्या है? प्रेजेंट परफेक्ट कंटीन्यूअस टेंस लगाना है. प्रेजेंट परफेक्ट कंटीन्यूअस टेंस का फॉर्मूला क्या है? हैज हैव प्लस बीन प्लस आईएनजी. प्रेजेंट परफेक्ट कंटीन्यूअस का फॉर्मूला क्या है? हैज हैव प्लस बीन प्लस आईएनजी. यस. चलो C1 नंबर हम कर. प्रेजेंट परफेक्ट कंटीन्यूअस टेंस जैसे कि डेक्स वर्क क्या है, फर्स्ट क्या होगा? हैज बीन वर्क. क्या होगा? मैं बोली थी ना, हैज हैव प्लस बीन प्लस आईएनजी, सो हैज बीन वर्किंग. देन सेकंड नंबर हैज बीन प्लेइंग. हैज बीन प्लेइंग. Third number, have you been thinking? Have you been thinking? Then, has been writing? Five number have been teaching. And six number has been learning. Seven number had been sleeping.
देन सी टू नंबर पे आते हैं। सी टू नंबर क्या है? पास्ट परफेक्ट कंटीन्यूअस। पास्ट परफेक्ट देखो, प्रेजेंट परफेक्ट में क्या हुआ? प्रेजेंट परफेक्ट में हैज हैव बीन प्लस आईएनजी हुआ, और पास्ट परफेक्ट में क्या होता है? पास्ट परफेक्ट में आपका होता है हैड बीन प्लस आईएनजी। क्या होता है? हैड बीन प्लस। तो क्या है? पहले वेट है, तो यहाँ पे आंसर क्या होगा? हैड बीन प्लस आईएनजी होगा। हैड बीन प्लस आईएनजी मतलब क्या होगा? यहाँ हैड बीन वेटिंग। हैड बीन वेटिंग। देन नेक्स्ट नंबर क्या होगा? हैड यू बीन लर्निंग। Then next, Dex write had been writing. Then next, had been running. Then next, had been sleeping. Sleeping, had been sleeping. And then next में verb क्या है? Next में verb है leave. So क्या होगा answer? Had been leaving. And seventh number क्या है? Bark. So had been barking. एक जगह में प्रेजेंट परफेक्ट कंटीन्यूअस करना है और एक साइड में पास्ट परफेक्ट कंटीन्यूअस। चलो करेंगे, बहुत इजी है, बस आपको फॉर्मूला याद रखना है। हैज प्लस बीन प्लस आई। तो फर्स्ट जॉब कर दीजिए, हम निजी क्या करेंगे? प्रेजेंट परफेक्ट कंटीन्यूअस बीजी क्या हुआ? है पर उसका पास्ट क्या हुआ? हैड बीन बीजी। समझ में आ रहा है? देन पेंट पेंट भी ऐसे हुआ has have been standing, then past में क्या होगा? had been standing, then observe has have been observing
नेक्स्ट है स्ट्रॉबेरी। तो ये हो गया आपका सी थ्री नंबर। कौन सा नंबर? सी थ्री। देन नेक्स्ट हम आते हैं नेक्स्ट नंबर में डी नंबर। कौन सा नंबर? डी नंबर। डी नंबर क्या है? यू विल लर्न अबाउट सिलाबी स्ट्रेस रीड विद वर्ड एलाउड। सिलाबी के हिसाब से आपको लाउड इसको पढ़ना। सिलेबस मतलब क्या? तो प्रोनाउंसिएशन जैसे करते हैं, जैसे क्या हुआ सैंपल, तो हम क्या बोलते हैं? सैंपल्स, रिलैक्स, ऐसा करके हमको पढ़ना है। ऑर्डरली तो पढ़ना है। तो यहाँ पर आपका चैप्टर नंबर 12 खत्म। नेक्स्ट चैप्टर 13। इंडियन ग्रामर इंडियन वेबर। यस, तो ये चैप्टर में हम पढ़े थे जो वेबर्स जो बुनते हैं कुछ बनाते हैं उनके बारे में ये है। तो ये पढ़े थे पर इसका एक्सरसाइज हमने किए हैं तो एक्सरसाइज करेंगे। देखो यहाँ पे दिया है टाइम ऑफ द डे, व्हाट इज बीइंग ओवन, हु इज इट डिस्क्राइब, ऐसा दिया है तो इसको हम अभी करेंगे। जैसे ब्रेक ऑफ डे, ब्रेक ऑफ डे क्या होता था? ब्रेक ऑफ डे में ए वन नंबर क्या होता था? ब्रेक ऑफ डे में गारमेंट होता ए गारमेंट। सेकेंड नंबर कॉलम में ये देखो ए गारमेंट। देन थर्ड नंबर कॉलम में क्या हुआ? ब्लू एज द विंग। को कैसे डिस्क्राइब किया गया है? ब्लू एज द विंग ऑफ ए हॉल ऑफ नाइट। रात में क्या हो रहा था? रात में भी गारमेंट बनाते थे गारमेंट। वो कैसा बनता था? उसका डिस्क्राइब कैसे किए हैं? वो कैसा दिखता था? ब्राइट लाइक द फ्लॉक्स। मैरिज है वो गारमेंट क्या था? क्वीन का एक मैरिज घर था। मैरिज करते हैं जब क्वीन तब क्या पहनते हैं वो? देन मूनलाइट सीन में क्या था? एक क्लॉथ। क्लॉथ किसके लिए बनाते थे? कैसे दिखता था? क्वाइट एज ए फीडर फीडर Flower.
ए डेड मैन्स फ्यूनरल किसके लिए बना करते डेड मैन के लिए मैम। नेक्स्ट योर आंसर दीज क्वेश्चन को थोड़ा डिस्कशन करते हैं, तुम सुन के लिखो ठीक है। हु इज द स्पीकर टॉकिंग अबाउट इन द पोएम, स्पीकर कौन है ये पोएम का। सो द स्पीकर इज टॉकिंग अबाउट द हुएवर्स इन द पोएम, ये स्पीकर मतलब यहाँ पे जो पोएम को जो लिखे हैं पोएट इसके बारे में बोले हैं, हुएवर के बारे में। What kind of garment is woven for a newborn child? Newborn child को कैसा उनको ड्रेस बनाया गया था? A robe, क्या? A robe is being woven for a newborn child. And third number, how is the marriage veil described in the poem? So the marriage veil described as bright like the plumes of a peacock, purple and green in the poem. So respect क्या गया है marriage veil को? How many stages of life are described in the poem? Three stages of life, namely birth, marriage and death are described in the poem. ये poem में एक आदमी का, एक human being का कितना two stage describe किया गया है? Three stage. क्या क्या? एक हुआ birth, एक हुआ marriage and तीसरा है आपका क्या? Death. तीनों stage क्या क्या आ गया है describe. Then next आपका vocabulary. मैचिंग है, क्या है वोकैबुलरी में? मैचिंग, चलो मैचिंग। तो देखो मैचिंग कौन सा नंबर है आपका? बी वन। तो आपका वन का क्या होगा? ई होगा। टू का होगा सी। थ्री का होगा ए। फोर का होगा एफ। फाइव का होगा डी। ऐसे करके मैचिंग होगा। जैसे पेपर का क्या होगा? मिंट। पेपर मिंट। लाइफ का होगा स्ट्रॉन्ग। सेकंड का क्या होगा? सी। लाइफ का होगा टाइम। बैग का होगा पैक। अर्थ का होगा क्वेक। थंडर का होगा स्टार। टेल का होगा फोन। टेली फोन। ऐसे करके हम ठीक है मैचिंग कर दिए दोनों वर्ड्स। देन नेक्स्ट इशू सी वन नंबर। कौन सा नंबर? सी वन। सी वन नंबर में क्या करना है आपको? कंप्लीट दिस सेंटेंसेस विद द एप्रोप्रिएट इंफिनिटी एंड अदर वर्ड ऑफ योर चॉइस। ये सेंटेंस में आपको इन्फिनिटी लगाना है। तो क्या होता है इन्फिनिटी? टू लगता है प्लस वर्ब लगता है। तो यहाँ पे क्या होगा? देखो फर्स्ट में क्या होगा आपका? टू सी होगा। सेकेंड में क्या होगा? टू लू। यस, ऐसे करके टू लगेगा देन वर्ब, टू लगेगा देन वर्ब। नेक्स्ट होगा टू टेक। नेक्स्ट टू गो। देन टू कंप्लीट। देन टू नो। देन टू ठीक है। देन नेक्स्ट नंबर क्या है? सी टू नंबर। सी टू नंबर में आपको कुछ ऐसे दिया है, बाहर दिया है और आपको टू लगा के लिखना है कहाँ पे इन्फिनिटी तो कहाँ पे जीरो। तो सी वन नंबर क्या था? हमको जीरो नहीं, इन्फिनिटी लगा था। इन्फिनिटी मतलब क्या? टू प्लस वर्ब लगता है। क्या होता है? टू प्लस वर्ब। और उसके बाद हम पढ़ेंगे जीरो। जीरो में क्या होता है? वर्ब में आईएनजी लगता है। पर इसको देखते हैं पहले। जैसे देखो आई थिंक यू surprised that I think you will be surprised to see, to see, देख के। Miss Shyama is certainly qualified that means
scientists are not certainly qualified to look. Then actually I am not fully prepared to take. We will be ready to go. My friend is inclined to complete. Everyone will be disappointed to know he bought some flowers to give. ऐसे करके हम infinity लगाए हैं. क्या लगाए हैं? Infinity लगाए हैं. पर यहाँ पे जो to go, उसके बाद अब हम क्या करना है? कुछ words में लगाना है. जैसे कि देखो, to see क्या देखेगा वो? तो यहाँ पे हम फिर लगाएंगे to see the gift. To see the gift. The next, to look after the kids. इसको देखेगा वो? To look after the kids. Kids. ऐसे करके हमको words भी लगाना है. बस infinity लगाने से नहीं होगा. Infinity लगाने में हमको words भी उसके साथ लगाना. Then next, to take the test. Take the test. Then to go for the picnic. आप अलग कुछ भी लगा सकते हो. To go for the picnic. पर meaning सही होना चाहिए. ये sentence में आप अलग कुछ भी लगा सकते हो, पर meaning सही होना चाहिए. To complete it, education, or PhD, or PG, जो भी लिख सकते हो, MA, BA, जो भी लिख, जो भी पढ़ाई, जो कुछ भी लिख, पर वो सही होना चाहिए. Then to know about the outcome. To know about the outcome. Then to give, to give, to give to his friend. तो ये हो गया आपका सी वाला नंबर. कौन सा नंबर? सी वाला मतलब आपको टू लगा के वर्ब भी लगाना है और उसके साथ कुछ वर्ड्स भी लगाना है सेंटेंस को कंप्लीट करने के लिए. नहीं तो सेंटेंस कंप्लीट होगा क्या? नहीं. टू सी द गिफ्ट, यहाँ पे सेंटेंस पूरा कंप्लीट हो रहा है इसलिए मैं फुल स्टॉप भी लगा दी. तो ऐसे करके आपको बाहर फ्लावर है और सेंटेंस कंप्लीट करना है. देन नेक्स्ट सी टू नंबर. कौन सा नंबर? सी टू. सी टू नंबर में क्या है मैं बताइए. जेरेंड. जेरेंड मतलब वर्ब प्लस आई एन जी. वर्ब में एक एक जगह में आई एन जी लगता है उसको बोलते हैं जेरेंड. तो यहाँ पे क्या करना है आपको? कहाँ कहाँ पे आपको इन्फिनिटी लगाना है मतलब टू प्लस वर्ब लगाना है और जहाँ पे आपको जरूरत है जेरेंड आपको जेरेंड लगाना है. जैसे आई रिक्वेस्टेड माई सिस्टर डेक्स माई कपबोर्ड. आई रिक्वेस्टेड माई सिस्टर टू क्लीन. हुआ यहाँ पे क्लीनिंग में कपड़ नहीं होगा. टू क्लीन, मैंने मेरी सिस्टर को क्लीन करने के लिए कहा तो यहाँ पे टू क्लीन होगा. क्या होगा? टू क्लीन. देन टू नंबर. इट इज नॉट इजी डेक्स योर की. इट इज नॉट इजी टू फाइंड योर की. यहाँ पे भी टू फाइंड होगा. की को ढूंढना, को मतलब टू लगा है. देन माई मदर सजेस्टेड डेक्स द डिफिकल्ट क्वेश्चन फर्स्ट. माई मदर सजेस्टेड सर्विंग. यहाँ पे सर्विंग होगा, आई एन जी होगा. तो ये हो गया आपका जेरन. ये क्या हुआ? जेरन सर्विंग. देन आई हैड ऑलरेडी वॉर्न्ड यू इट्स नो यूज डेक्स क्राई. इट्स नो यूज क्राइंग नाउ. यहाँ पे टू नहीं लगेगा क्राई. तो ये हो गया जेरन. फाइव नंबर. द चाइल्ड wished Dex a delicious pizza. The child wished to eat a to eat. यहाँ पे क्या लगेगा? To eat. Child a delicious pizza खाने के लिए को का यहाँ पे क्या रखता है? To लग. ठीक है. अब उसको पहले हिंदी में ट्रांसलेट करके खुद बोलने के लिए कोशिश करना तब आपको पता चल. The next is sixth number. No child is slow. That's that in which he finds interest. No child is slow. Learning that in which he finds interest. कोई child slow नहीं होता. वो learning में slow होता है. उसका interest learning पढ़ाई में उसका interest slow होता है. Child slow नहीं होता. क्या slow होता है? उसका interest slow होता है. ठीक है. तो ये हो गया आपका C2 number. तो हम यहाँ पे क्या किए हैं?
सी टू नंबर में कहां कहां पे हम इंफिनिटी लगा है। इंफिनिटी मतलब क्या, इंफिनिटी मतलब आपका टू प्लस वर्ब, ये है टू, ये है वर्ब, टू प्लस वर्ब लगाए हैं। और कहां कहां पे हम जेरंड लगाए हैं, जेरंड मीन्स आई एन जी वाला वर्ब, वर्ड कौन सा वर्ड, आई एन जी वाला वर्ब वर्ड। देन ये जहां भी ये जो भी दिया है लिसनिंग स्पीकिंग का पोजीशन, ये सब का आपको क्या करना है, खुद करना है, ये एक्टिविटी की तरह करना है आपको, ठीक है, घर में टाइम निकाल के ये सबको करना है। तो यहाँ पे आज हमारा चैप्टर नंबर 12 और 13 का एक्सरसाइज डिस्कशन कंप्लीट होता है। आपको क्या करना है, 12 13 चैप्टर का एक्सरसाइज को जहाँ जो क्वेश्चन आंसर है या जो जिसको आप बुक में नहीं लिख सकते उसको आप नोट कॉपी, जो आंसर कॉपी है इंग्लिश का वहाँ पे लिखना है, बाकी सबको फिल इन द ब्लैंक से, या हाँ यहाँ ये भी फिल इन द ब्लैंक से ऐसे राइट कर दो, आप बुक में करो, ठीक है, बाकी को आप कॉपी में करो। सो कंप्लीट होता है आपका 12 13 का एक्सरसाइज डिस्कशन। थैंक यू।